Welcome to our official YouTube channel of Hasmukh Goswami College of Engineering. I am Professor Nilesh Parekh from Mechanical Engineering Department. Today's subject is Engineering Graphics. Today we have discussed only the basic introduction of Engineering Graphics. What is drawing? Which type of the drawing instrument we have used in engineering drawing? What is the types of line? What is types of scale? And what is the method of dimensioning? What is the engineering drawing? Drawing means the way of conveying the ideas through the systematic lines on the paper, means any type of the graphical representation on the paper with or without dimension. It is called the drawing. Generally, we have classified the drawing in two sections. The first is the artistic drawing and second is the engineering drawing. What is the artistic drawing? Artistic drawing means one type of the picturization, means no any dimension required in this type of the drawing. Okay, now you see that what is the artistic drawing? The art of representation of an object by artist by his only imagination portion, like a painting, like a cinema poster, and like an advertisement board. It is called the artistic drawing. Now what is the engineering drawing? The art of representation of engineering objects means any type of the graphical section we have represent on the paper with its actual size, with its actual shape, and with its feature, and with dimensionally. Okay, engineering drawing we have described on the paper with dimensionally. This type of the drawing is known as the engineering drawing, like a building, like a road, like a machine structure, etc. What is the engineering graphics? Engineering graphics is the language of all person involved in engineering activity. Engineering graphics is the language of all the engineers. Why we have said that? Because designer to manufacturer communication in engineering field is done by the drawing. Okay, now you see that only the graphical language section and its effectiveness. What is the meaning of graphical language? Yani ki, it is simple. For the graphical language means the designer to manufacturer, ये दोनों के बीच में जो कम्युनिकेशन गैप है, वो जो कम्युनिकेशन गैप है जिसको हम लोग बोलते हैं वन टाइप ऑफ द ग्राफिकल लैंग्वेज. तो ये जो पोर्शन है जिसको हम लोग बोलते हैं ग्राफिकल लैंग्वेज, इट इज वन टाइप ऑफ द लैंग्वेज ऑफ ऑल द इंजीनियर्स. अब यू सी दैट द ग्राफिकल लैंग्वेज एंड इट्स इफेक्टिवनेस. ओके, दिस इज द ओनली फॉर द सिंपल बिल्डिंग स्ट्रक्चर. ओके, उसको कैसे रिप्रेजेंट किया है विथ आइडिया, विथ डायमेंशनली. ओके, यानी कि दिस इज द वन टाइप ऑफ द ग्राफिकल सेक्शन. नाउ यू ऑल्सो सी दैट दिस इज द सिंपल मैकेनिकल स्ट्रक्चर विदाउट डायमेंशनली वी हैव रिप्रेजेंट इन दिस ड्रॉइंग. ओके, दिस लैंग्वेज एंड इट्स इफेक्टिवनेस. ग्राफिकल लैंग्वेज इट कैन बी ओनली फाउंड एट द वर्ल्ड लैंग्वेज इज inadequate for describing the size, shape and features completely as well as consciously. Means any type of the graphical representation on the paper with its actual size, with its shape and with its features and with dimensionally. Okay, जो भी हम लोग engineering drawing, जो हम लोग drawing paper करते हैं on the paper, वो कैसा होना चाहिए? With its dimension. Okay, different type of drawing instrument we have used in engineering graphics, like a drawing board, like in drawing sheet holder, set square, two types of the set square, 45 degree, 30 to 60 degree, compass, protractor, drawing pencil, eraser, pencil sharpener, sheet folder, sketchbook. Okay, the first is the drawing board. Generally, we have used four types of the drawing board. Generally, the size of the drawing board is depend on the size of the drawing sheet. Okay, so generally we have used four types of the drawing sheet, drawing board size. First is the B0, B1, B2 and B3. B0 size is 1500 by 1000, B1 size is 1000 by 700, B2 size is 700 by 500 and B3 size is 500 by 350. What is the meaning of 1500 by 1000? 1500 is represent the length and 1000 means its width. Generally, we have used the last two size of the are normally used for the student drawing. Okay, why we have used the drawing board? Because drawing board size is generally depend on the size of the drawing sheet. Okay,
सेकेंड पोर्शन, सेकेंड इंस्ट्रूमेंट इज द मिनी ड्राफ्टर। मिनी ड्राफ्टर को हम लोग क्यों यूज़ करते हैं, क्योंकि मिनी ड्राफ्टर के अंदर आपके पास दो टाइप की स्केल अटैच रहती है। एक स्केल है जो पैरेलल रहेगी और एक स्केल कैसी रहेगी, परपेंडिकुलर। यानी कि पैरेलल जो स्केल है उसको हम लोग जीरो डिग्री के ऊपर क्या करते हैं, उसको फिट करते हैं। ओके, ये इजीली मूवेबल है। जैसे कि उसके पार्ट्स को हम लोग देख सकते हैं, ये मूवेबल पोर्शन है और ये जो हम लोग ड्राइंग बोर्ड के टॉप पोर्शन के अंदर हम लोग इसको अटैच करेंगे और इजीली मूव दिस सेक्शन। ओके, यानी कि इंजीनियरिंग ड्राइंग को सिंपली हम लोग ड्रॉ कर सकते हैं ऑन द ड्राइंग शीट के ऊपर। ओके, तो मिनी ड्राफ्टर का भी हम लोग यूज़ करते हैं। थर्ड इंस्ट्रूमेंट में मिनी ड्राफ्टर फिक्स्ड ऑन द ड्राइंग बोर्ड, इस तरीके से फिट करना है। यानी कि और कई टाइप्स के हम लोग ड्राइंग इंस्ट्रूमेंट यूज़ करते हैं, जैसे कि फर्स्ट इज द प्रोटेक्टर, जिसको हम लोग बोलते हैं प्रोटेक्टर, यानी कि ड्राइंग बोर्ड तो है ही। और एंगल को मेजर करने के लिए जनरली हम लोग प्रोटेक्टर का यूज़ करते हैं। प्रोटेक्टर का यूज़ क्या है, टू मेजर द एंगल, और किसी भी लाइन को कोई भी एंगल में रिप्रेजेंट करने के लिए हम लोग प्रोटेक्टर का यूज़ करते हैं, यानी कि एंगल को मेजर करने के लिए। दिस इज द 180 डिग्री प्रोटेक्टर, दिस इज द 360 डिग्री प्रोटेक्टर। जनरली वी हैव यूज द टू टाइप्स ऑफ द सेट स्क्वायर, दिस इज द 45 डिग्री सेट स्क्वायर। तो 45 डिग्री सेट स्क्वायर में इसके जो दो कॉर्नर रहेंगे वो दोनों कॉर्नर के एंगल कितने रहेंगे, 45 डिग्री। सेकेंड सेट स्क्वायर हम लोग जनरली यूज़ करते हैं 30-60 डिग्री, यानी कि उसका एक एंगल रहता है 30 डिग्री और सेकेंड एंगल रहता है 60 डिग्री। इसीलिए इस सेट स्क्वायर को हम लोग कहते हैं 30 डिग्री टू 60 डिग्री सेट स्क्वायर, क्योंकि दो एंगल इसके अंदर रिप्रेजेंट करते हैं, दिस इज द 30 डिग्री एंड दिस इज द 60 डिग्री। और एक इंस्ट्रूमेंट हम लोग यूज़ करते हैं, इस कॉल्ड द फ्रेंच कर्व। तो व्हाट इज द यूज़ ऑफ द फ्रेंच कर्व, फ्रेंच कर्व का हम लोग यूज़ करते हैं जनरली कर्व्स टू ड्रॉ करने के लिए। जनरली सर्कल, यानी कि सर्कल के किसी भी डायमीटर को हम लोग इजीली राउंडर से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, लेकिन जब हमारे पास इलिप्स, पैराबोला, हाइपरबोला, यानी कि कोई कर्व्स रिप्रेजेंट करना है तो उसको कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, तो ये हम लोग फ्रेंच कर्व से उसको इजीली कर्व्स को ड्रॉ कर सकते हैं। और एक इंस्ट्रूमेंट हम लोग यूज़ करते हैं जिसको बोलते हैं क्लिप। क्लिप का हम लोग जनरली यूज़ करते हैं, जो ड्राइंग शीट रहती है उसको ड्राइंग बोर्ड के ऊपर अटैच करते हैं और उसको फिट करने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं क्लिप्स का। उसके बाद है, ऑलवेज रिमेंबर इट, इन मैकेनिकल ड्राइंग जनरली हम लोग तीन टाइप के ड्राइंग को स्टडी करते हैं। ओके, मेजर सेक्शन जो होता है वो तीन टाइप के ड्राइंग का होता है। फर्स्ट इज द मैकेनिकल, सेकंड इज द सिविल एंड थर्ड इज द आर्किटेक्चर ड्राइंग। ओके, वी हैव कंसिडर हियर मैकेनिकल ड्राइंग ओनली। यहाँ पे हम लोग जो ड्राइंग कर रहे हैं वो कौन सा ड्राइंग है, मैकेनिकल ड्राइंग। और मैकेनिकल ड्राइंग ऑलवेज हम लोग किसके अंदर रिप्रेजेंट करते हैं, यानी कि उसके डायमेंशन को किसके अंदर रिप्रेजेंट करेंगे, ऑल डायमेंशन आर इन mm, यानी कि जो भी डायमेंशन हम लोग मैकेनिकल ड्राइंग के अंदर करेंगे वो सारे डायमेंशन आपको किसके अंदर कंसिडर करने हैं, मिलीमीटर्स, अनलेस अदरवाइज यू स्पेसिफाई। यानी कि जितने भी हम लोग डायमेंशन को यूज करेंगे, समझो कि एक सिंपल मैं आपको एग्जाम्पल दे रहा हूँ, यू ड्रॉ अ स्क्वायर 20 बाई 20 का मीनिंग क्या होगा, तो दिस इज द मैकेनिकल ड्राइंग। तो 20 बाई 20 यानी कि इसका इसके जो भी डायमेंशन है वो हम लोग किसके अंदर रिप्रेजेंट करेंगे, इन mm। ओके, तो वो क्या है, इन मिलीमीटर। लेकिन समझो कि अगर मैं स्पेसिफाई करता हूँ यू ड्रॉ अ स्क्वायर 2 बाई 2 सेंटीमीटर, तो ये ड्राइंग आपका किसके अंदर है, सेंटीमीटर के अंदर। तो आपको क्या करना पड़ेगा, सेंटीमीटर को मिलीमीटर में कन्वर्ट करना पड़ेगा। ऑलवेज रिमेंबर इट, ऑल डायमेंशन वी हैव कंसीडर ओनली इन मिलीमीटर। यानी कि इंजीनियरिंग ड्राइंग के अंदर जितने भी डायमेंशन हम लोग रिप्रेजेंट करेंगे वो सिर्फ क्या होगा, ओनली इन मिलीमीटर, नॉट सेंटीमीटर, नॉट मीटर, नॉट एनी किलोमीटर। यानी कि कोई भी हर एक डायमेंशन को हम लोग रिप्रेजेंट किसके अंदर करेंगे, इन मिलीमीटर। नाउ साइज ऑफ द ड्राइंग शीट, जनरली 5 टाइप्स ऑफ शीट साइज इज अवेलेबल, A0, A1, A2, A3 और A4। ओके, तो जनरली सबसे ज़्यादा हम लोग यूज़ करते हैं A2 साइज की शीट का। ओके, जो स्टूडेंट्स के, जो आप लोगों को सबसे ज़्यादा जो ड्राइंग, यानी कि जो भी हम लोग ड्राइंग करते हैं ओके ऑन द ड्राइंग शीट, वो साइज कौन सी होगी, A2 साइज। ऑलवेज रिमेंबर इन, जो हम लोग ज़्यादातर जो ड्राइंग शीट, जो हम लोग स्टैंडर्ड साइज जो हम लोग प्रिफरेबल करते हैं, वो हमारी कौन सी साइज की शीट हम लोग जनरली यूज़ करते हैं, A2 साइज ऑफ सीट। और हमारी जो स्केचबुक रहती है वो हमारे रेगुलर पेज की साइज, यानी कि रेगुलर जो आपका पेज का साइज है वो क्या है, A4 साइज। और सबका डायमेंशन है, यानी कि A0 साइज की डायमेंशन रहेगा 1118 89 to 841।
841, A1 साइज की जो सीट है उसका डायमेंशन है 841/594, A2 साइज की जो सीट है उसका डायमेंशन है 594/420, और A3 साइज की जो सीट है उसका डायमेंशन है 420/297, और A4 साइज की जो सीट है उसका डायमेंशन है 297/210, और ये हर एक डायमेंशन किसके अंदर हमको लिखना है, डायमेंशन इन मिलीमीटर। ओके, तो सबसे ज्यादा जो हम लोग जो ड्राइंग शीट का यूज करते हैं वो कौन सी सीट की साइज है, A2 साइज। ओके, और स्केचबुक के लिए जो हम लोग जनरली यूज करते हैं वो आपकी क्या रहेगी, A4 साइज ऑफ शीट। तो यानी कि पांच टाइप के टोटल 5 types ऑफ ड्राइंग शीट वी हैव यूज्ड, लेकिन सबसे ज्यादा हम लोग कौन सी शीट साइज की यूज करेंगे, जिसको हम लोग बोलेंगे A2 साइज। दिस इज ए सिंपल ड्राइंग शीट, ड्राइंग शीट आपकी इस तरीके की रहती है। दिस इज जनरली यहाँ पे A3 साइज है, लेकिन हमारे पास हम लोग जो जनरली यूज करते हैं वो कौन सी है, A2 साइज। ओके, दिस इज द बॉर्डर लाइन, दिस इज द नाउ दिस इज द डायमेंशन जो हम लोग डायमीटर जो स्पेस रखेंगे। ओके, नाउ द इंजीनियरिंग, नाउ वी डिस्कस द व्हाट इज द इंजीनियरिंग। नाउ इंजीनियरिंग ड्राइंग एंड डिजाइन प्रोसेस, तो फर्स्ट सेक्शन इज द विजुअलाइज, यानी कि एक सिंपल हम लोग एग्जाम्पल के साथ समझते हैं कि व्हाट इज द प्रॉब्लम आइडेंटिफिकेशन। प्रॉब्लम आइडेंटिफिकेशन मीन्स यानी कि हमारे पास जो आइडिया है उसको हम लोग ऑब्जेक्ट के अंदर कैसे कन्वर्ट करेंगे, क्योंकि उसके बीच की जो पोर्शन है जिसको हम लोग बोलते हैं वन टाइप ऑफ ग्राफिकल सेक्शन। ओके, तो डिजाइनर के पास क्या है, डिजाइन है। ओके, यानी कि आइडिया है, समझो कि एक सिंपल मुझे एक ब्रिज स्ट्रक्चर बनाना है, तो ब्रिज स्ट्रक्चर के लिए क्या है, सिर्फ विजुलाइज किया है, यानी कि इसके ऊपर मुझे क्या बनाना है, ब्रिज बनाना है। तो हम लोग क्या कर रहे हैं, उस आइडिया को सिर्फ रिप्रेजेंट कर रहे हैं ऑन द पेपर। ओके, मीन्स एक्सप्लोरेशन ऑफ आइडिया, यानी कि ब्रिज बनाना है, लेकिन कितने टाइप्स की ब्रिज, यानी कि कितने डिजाइन के अंदर हम लोग उसको डिजाइन करें, यानी कि ओनली फॉर द विजुअलाइजेशन। विजुअलाइजेशन मीन्स, विजुअलाइजेशन इज द एबिलिटी टू मेंटली पिक्चर थिंग्स दैट डू नॉट एग्जिस्ट, मीन्स विजुअलाइजिंग। विजुअलाइज के अंदर हम लोग टू पोर्शन के अंदर स्टडी करते हैं। फर्स्ट इज द प्रॉब्लम आइडेंटिफिकेशन, यानी कि आपकी प्रॉब्लम आइडेंटिफिकेशन क्या है। ओके, दिस इज द ओनली, दिस इज नॉट वन टाइप ऑफ द इंजीनियरिंग ड्राइंग प्रोसेस, दिस इज द डिजाइन प्रोसेस। ओके, इंजीनियरिंग ड्राइंग के अंदर हम लोग क्या करते हैं, तो सिंपल जो भी ड्राइंग है विद ग्राफिकली उसको रिप्रेजेंट करते हैं ऑन द पेपर विद और विदाउट डायमेंशनिंग। ओके, लेकिन डिजाइन प्रोसेस के अंदर एक पूरी प्रोसेस हम लोग स्टडी करते हैं फॉर द अवर आइडिया प्रॉब्लम आइडेंटिफिकेशन टू मॉडल। ओके, तो सबसे पहले जो सेक्शन है जिसको हम लोग बोलते हैं विजुलाइजेशन। विजुलाइजेशन के बाद क्या रहता है, स्केच, यानी कि जो हमने आइडिया दिया है यानी कि उसका एक्सप्लोरेशन देना है कि कितने टाइप्स के अंदर हो सकता है। जैसे कि मेरे पास एक सिंपल मुझे एक टेबल बनाना है, तो टेबल्स की कितने टाइप की डिजाइन अवेलेबल है, तो हम लोग डिफरेंट टाइप ऑफ उसका एक्सप्लोरेशन देंगे कि भाई दिस इज द माई आइडिया, ये आइडिया को हमको रिप्रेजेंट करना है। ओके, तो उस तरीके से हम लोग डिजाइन के अंदर क्या करेंगे, सबसे पहले स्केच, उस मीन्स ड्रॉ डिजाइन एंड रिकॉर्ड इनिशियल आइडियाज, मीन्स ओनली द कम्युनिकेशन पोर्शन। ओके, एंड सेकंड पोर्शन इज द, नाउ डिजाइन इज रेडी, नाउ यू गोइंग टू द ज्योमेट्रिक मॉडल। ज्योमेट्रिक मॉडल मीन्स एनालिसिस बेजी, यानी कि जो आपने डिजाइन बनाई उसका हम लोग क्या करते हैं, एनालिसिस, और एनालिसिस के बाद हम लोग करते हैं वन टाइप ऑफ द ऑप्टिमाइजेशन। ओके, और ऑप्टिमाइजेशन के बाद हम लोग क्या करते हैं, वी रिप्रेजेंट अवर फाइनल प्रोडक्ट। दिस इज द डिटेल्ड ड्रॉइंग एंड 3D मॉडल, मीन्स फर्स्ट प्रोसीजर इज द विजुअलाइजेशन। ओके, विजुअलाइजेशन के अंदर हम लोग क्या करेंगे, प्रॉब्लम आइडेंटिफिकेशन एंड एक्सप्लोरेशन ऑफ आइडिया, एंड सेकंड पोर्शन क्या रहेगा, स्केचेस, थर्ड पोर्शन इज द ज्योमेट्रिक मॉडल, एंड लास्ट इज द डिटेल ड्राइंग एंड 3D मॉडल। यानी कि जो डिजाइन हम लोग रिप्रेजेंट करना चाहते हैं, ओके, उसको पूरा डिटेल और असेंबली ड्राइंग के साथ हम लोग क्या करेंगे, प्रेजेंट करेंगे ऑन द पेपर, और फाइनल हम लोग क्या करेंगे, उसका ऑब्जेक्ट। ओके, तो दिस इज द सिंपल इंजीनियर, यानी कि जो फोर प्रोसीजर हम लोगों ने देखी, विजुअलाइजेशन, स्केचेस, ज्योमेट्रिक मॉडल, ओके, एंड डिटेल ड्राइंग एंड 3D मॉडल। तो ये किस तरीके के डिजाइन प्रोसेस के अंदर वर्क करता है, तो सबसे पहले विजुअलाइजेशन के अंदर हम लोग क्या करते हैं, प्रॉब्लम आइडेंटिफिकेशन। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे एक सिंपल ऑब्जेक्ट लिया है कि मुझे क्या बनाना है, कि एक ब्रिज स्ट्रक्चर बनाना है। तो हमारे पास क्या है, सिंपल, यानी कि अगर ब्रिज स्ट्रक्चर हम लोग ब्रिज क्यों बना रहे हैं, क्योंकि उसका डिस्टेंस कम होने के लिए, दिस इज द वन टाइप ऑफ द प्रॉब्लम। यानी कि अगर मुझे 50 किलोमीटर टन लेके जाना पड़ता है, अगर मैं ब्रिज की डिजाइन करता हूँ तो मेरा वो 50 किलोमीटर का डिस्टेंस सिंपली। तो ये जो टाइम सेविंग पोजीशन है, डिजाइन सेक्शन है, मींस वन टाइप ऑफ द मॉडिफिकेशन जो हम लोग डिजाइन के अंदर जो करेंगे, यानी कि दिस इज द वन टाइप ऑफ द प्रॉब्लम, यानी कि योर आइडिया, योर विजुलाइजेशन। आइडिया मीन्स किसी भी ऑब्जेक्ट को बनाने के लिए सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, उसको डिजाइन करते हैं, और डिजाइन होने के बाद, यानी कि डिजाइनर टू मैन्युफैक्चरर, ये दोनों के बीच की जो कम्युनिकेशन पोर्शन है वो क्या है, ग्राफिकल लैंग्वेज। मेरा पास क्या है, डिजाइन है,
मैंने डिज़ाइन के अंदर हर एक सेक्शन को विथ डायमेंशनली विथ इट्स फीचर विथ इट्स शेप उसके हर एक सेक्शन की उसके अंदर कौन सा मटेरियल यूज़ करेंगे वो सब सेक्शन हम लोगों ने उसके अंदर जो सीट है जो ड्राइंग सीट है उसके अंदर डिटेल और असेंबली ड्राइंग दोनों पोर्शन हम लोगों ने उसके अंदर ऑलरेडी हम लोग उसके अंदर डिस्क्राइब करते हैं विथ ग्राफिकली ओके। अब जब मैन्युफैक्चरर के पास वो डिज़ाइन जाएगी यानी कि डिजाइनर उसको सिर्फ अपने आइडिया को रिप्रेजेंट इट कैन नॉट बी पॉसिबल डायरेक्टली आइडिया टू ऑब्जेक्ट यानी कि किसी भी आइडिया को हम लोग डायरेक्टली ऑब्जेक्ट के अंदर उसको मूव नहीं कर सकते तो उसके बीच में जो पोर्शन है जिसको बोलते हैं हम लोग ग्राफिकल सेक्शन तो ये जो ग्राफिकल सेक्शन है उसको हमको रिप्रेजेंट करना है तो विजुअलाइजेशन यानी कि फर्स्ट योर प्रॉब्लम डेफिनेशन ऑफ आफ्टर द प्रॉब्लम डेफिनेशन गोइंग टू इन टू द एक्सप्लोरेशन ऑफ आइडिया यानी कि आइडिया को रिप्रेजेंट करेंगे यानी कि कितने टाइप का ब्रिज स्ट्रक्चर हम लोग बना सकते हैं तो आप लोग देख रहे हो कि स्लाइड के अंदर कि डिफरेंट टाइप ऑफ ब्रिज स्ट्रक्चर इज अवेलेबल केबल टाइप ऑफ ओके ट्रस्ट डेक आर्क सस्पेंशन यानी कि डिफरेंट टाइप ऑफ आर्क पोजिशन वी हैव यूज ओके दिस इज द एक्सप्लोरेशन आइडिया कि विच टाइप ऑफ द ब्रिज स्ट्रक्चर सुटेबल फॉर ऑन दिस लोकेशन यानी कि उस लोकेशन के ऊपर किस टाइप का ब्रिज स्ट्रक्चर सेट होगा दिस इज द एक्सप्लोरेशन आइडिया तो डिफरेंट टाइप ऑफ अवर आइडियाज वी हैव रिप्रेजेंट ऑन द पेपर नाउ द सेकेंड पोर्सन इज द स्केचिज के अंदर हमारे पास क्या रहेगा डिजाइन स्केचेस के अंदर रहेगा डिजाइन तो डिजाइन मीन्स नाउ वी रेडी द डिजाइन फॉर द ब्रिज स्ट्रक्चर डिजाइन ओके एंड आफ्टर थर्ड पोर्शन फोर्थ पोर्शन इज द एनालिसिस एनालिसिस मीन्स कि उसको ब्रिज स्ट्रक्चर जो हम लोग जो रेडी कर रहे हैं यानी कि उसको किस तरीके से रिप्रेजेंट करेंगे तो यानी कि उसका एनालिसिस करेंगे यानी कि लोड टाइप ऑफ एनालिसिस एंड स्ट्रेस टाइप ऑफ एनालिसिस उसकी स्ट्रेंथ कैसी होगी ब्रिज स्ट्रक्चर की मैक्सिमम लोडिंग कैपेसिटी कितनी होगी यानी कि उसका स्ट्रेंथ एनालिसिस थर्मल एनालिसिस जो भी एनालिसिस सेक्शन है उसको हम लोग डिस्क्राइब करेंगे जिसको हम लोग बोलते हैं जियोमेट्रिक मॉडल। तो जो फोर्थ पोर्शन है वो कहाँ पे जाएगा एनालिसिस सेक्शन के अंदर आफ्टर एनालिसिस हम लोग क्या करेंगे उसका ऑप्टिमाइजेशन यानी कि योर फाइनल डिज़ाइन का ऑप्टिमाइजेशन एंड रिफाइनमेंट एंड ऑप्टिमाइजेशन ओके यानी कि उसका फाइनल मॉडल जो हम लोग तो रेडी करते हैं यानी कि डिटेल ड्राइंग विथ असेंबली ड्राइंग ओके तो फाइनल जो आपका जो बनेगा वो क्या होगा दिस इज द मॉडल दिस इज द इम्प्लीमेंट जो अपने आइडिया को जो भी आपने आइडिया रिप्रेजेंट किया फॉर द ब्रिज स्ट्रक्चर उसको हमने एज अ डिज़ाइन थ्रू उसका वेरिफिकेशन के साथ उसके एक्सप्लोरेशन आइडिया को उस लोकेशन के ऊपर किस टाइप का ब्रिज स्ट्रक्चर किस टाइप की डिज़ाइन और एनालिसिस के बाद जो फाइनल ऑप्टिमाइजेशन के बाद जो हम लोग फाइनल जो प्रोडक्ट जो ऑब्जेक्ट के पोर्शन के अंदर हम लोग जो मॉडल को इम्प्लीमेंट कर रहे हैं वो आपका कैसा रहेगा दिस टाइप ऑफ द ब्रिज स्ट्रक्चर ओके दिस इज द लास्ट पोर्शन इज द डिटेल ड्रॉइंग एंड 3D मॉडल ओके तो दिस इज द सिंपल इंजीनियरिंग ड्रॉइंग इन डिजाइन प्रोसेस यानी कि व्हाट इज द इंपॉर्टेंस ऑफ द इंजीनियरिंग ड्रॉइंग इन डिजाइन प्रोसेस यानी कि वी हैव डिस्क्राइब्ड इन द सिंपल प्रोसीजर के डिजाइन प्रोसीजर फर्स्ट इज द प्रॉब्लम आइडेंटिफिकेशन सेकेंड इज द एक्सप्लोरेशन आइडिया थर्ड इज द डिजाइन फोर्थ इज द एनालिसिस एंड लास्ट इज द इम्प्लीमेंटेशन यानी कि योर फाइनल ऑब्जेक्ट योर फाइनल मॉडल ओके। जनरली इंजीनियरिंग ड्राइंग इन डिजाइन प्रोसेस के अंदर हम लोग फोर प्रोसीजर स्टडी करते हैं विजुअलाइजेस स्केचिस जियोमेट्रिक मॉडल एंड लास्ट इज द 3D मॉडल दिस इज द डिजाइन सेक्शन ओके ओके स्टूडेंट थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग अवर वीडियो प्लीज लाइक इट शेयर इट एंड डोंट फॉरगेट सब्सक्राइब इट थैंक यू वेरी मच।